दोस्तों लेटेस्ट अपडेट प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। दोस्तों अमेजन रेन फॉरेस्ट, जिसे धरती के फेफड़े भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ से दुनिया की ज़रूरत की 20% ऑक्सीजन हमें मिलती है। यहाँ पर 2 हफ्ते से भी ज़्यादा समय से आग लगी हुई है दोस्तों। और इस आग को लेकर अलग अलग आंकड़े आ रहे हैं। बताया जा रहा है कि हजारों स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्र इस आग की चपेट में है और जलकर खाक हो चुके हैं। ब्राजील के राष्ट्रपति बोल्सोनारो पर्यावरण संरक्षण के लिए काम कर रहे एनजीओ पर आरोप लगा रहे हैं। वहीं पर्यावरणविद इसके लिए राष्ट्रपति की नीतियों को जिम्मेदार मान रहे हैं। एक स्पेस एजेंसी के अनुसार इस साल जनवरी से लेकर अब तक इन जंगलों में आग लगने के 74,000 से अधिक मामले आ चुके हैं, जबकि पूरे 2018 में 39,000 मामले आए थे। आग इतनी भयंकर है कि अलग अलग उपग्रहों से भी जंगलों में उड़ते धुएं की जानकारी सामने आ रही है। दोस्तों अमेजन रेन फॉरेस्ट दुनिया के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ से हमारी ज़रूरत की 20% हमें ऑक्सीजन मिलती है। और यहाँ पर दुनिया की 1/3 मुख्य वन है, जो कि 90 से 140 अरब टन कार्बन डाइऑक्साइड को सोखते हैं। इससे ग्लोबल वार्मिंग को रोकने में काफ़ी हद तक हमें मदद मिलती है। दोस्तों जब पर्यावरण को लेकर बात आती है तो ज़्यादातर समय यह बात सिर्फ और सिर्फ फोटो सेशन तक ही सीमित रह जाती है। हमारे देश में हर साल स्कूल, कॉलेज, सरकारी विभाग, प्राइवेट विभाग, हर जगह वृक्षारोपण के नाम से अनेकों प्रोग्राम होते हैं। और इन प्रोग्राम की हम फोटो सोशल मीडिया साइट पर बहुत जगह देखते हैं, अखबारों में खबरें दी जाती है इसके बारे में। लेकिन अगर 1-2 महीने बाद में उस जगह पर जहाँ पर ये प्रोग्राम हुए वहाँ हम जाएंगे तो हमें स्थिति निराशाजनक ही मिलेगी, क्योंकि एक बार ये फोटो सेशन प्रोग्राम होने के बाद में उसकी जानकारी लेने वाला कोई नहीं होता है। दोस्तों सिर्फ हमारा यही उद्देश्य नहीं बनता या हमारा यही काम नहीं होता कि सिर्फ हम इस प्रोग्राम में एक बार भाग लेवे। अगर आप वृक्षारोपण के प्रोग्राम में भाग लेते हो, आप वृक्षारोपण करते हो, तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप उस वृक्षारोपण के प्रोग्राम की रक्षा करें। उन पौधों को जो आपने लगाया है उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी आप ले, उनकी बढ़ने की जिम्मेदारी आप ले, उन्हें टाइम पर हर वो व्यवस्था, खाद पानी मिले, उनकी सुरक्षा हो। तो दोस्तों आप लोगों से निवेदन है कि अगर आप किसी भी ऐसे प्रोग्राम में भाग लेते हैं तो उसको अपनी जिम्मेदारी का पूर्णतः निर्वाह करें और इसको चीज़ को आगे तक ले जाए।